अरे वाह, इतना अच्छा पुतला, चलो इसे कुछ पैसे दे देता। अरे जी, ये आपने क्या किया? इस पुतले को पैसा क्यों दिया? अरे यार, तो क्या हुआ, बस कुछ पैसे ही तो दिया हूँ। अरे जी, आप पागल हो गए हो क्या? जो इस पुतले को पैसे दे रहे हो, आपको दिखाई नहीं देता कि ये कितना गंदा हो गया है? चलो मैं ही साफ कर देती हूँ इस टॉवल से। अरे भाग्यवान, ये कैसा पुड़िया निकाली हो तुम अपनी बैग से? कहीं कोई केमिकल तो नहीं जो पुतले पर डालकर इसे फोड़ना चाहती हो? रुको, मैं अभी सिक्योरिटी गार्ड को बुलाता हूँ। अरे जी, ये कोई केमिकल नहीं है, बल्कि ये तो एक जादुई टॉवल है जो पानी से बड़ी होती है, जिससे हम इस पुतले को बड़े ही आसानी से पोंछ सकते हैं। और दोस्तों, क्या आपको ये टॉवल फ्री में चाहिए? तो लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में यस लिख देना।